तो देखो आपंक आरपीएफ तरफ आपंक रिक्वायरमेंट बाहर अच्छी ठीक अच्छे आरपीएफ तरफ आपंकर रिक्वायरमेंट बाहर अच्छी ना कौ पोस्ट ना कॉन्स्टेबल पोस्ट आपंकर ह्यूज वैकेंसी बाहर अच्छी 9000 प्लस वैकेंसी आपंकर आरपीएफ तरफ आपंकर इंडियन रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स तरफ ठीक अच्छे भल भाव शुणु इंडियन रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स तरफ आपंकर 9000 प्लस आपंकर वैकेंसी बाहर अच्छी आपंकर कमिंग सुन रे अच्छी देखो मुझे जिते बड़े कहूँ आप भल भाव शुणु कौटा बाहर अच्छी आ कौटा बाहर जाइए ठीक अच्छे एटार आपंकर अपडेट आसी जोटा आपंकर 9000 प्लस वैकेंसी आपंकर इंडियन रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स आरपीएफ तरफ आपंकर रिक्वायरमेंट बाहर अच्छी तो सही विषय कौन क्राइटेरिया यार रही प्रीवियस यार से क्राइटेरिया विषय टी डिस्कसन करवा कौ मैंने पोस्ट पर एलिजिबल हे से थ्रू आप जानीपर तो समय नष्ट नक चलतु टी यार डिटेल्स ऊपर को देखीदेवा तो नमस्कार आप समस्त को स्वागत करुँच प्रतिभा स्टडी सर्कल यूट्यूब चैनल को आशा करी आपण समस्ते भलरे थे तो आपण मानी आरपीएफ तरफ आरपीएफ कॉन्स्टेबल तरफ आपंकर 9000 प्लस रिक्वायरमेंट बाहर अच्छे तो सही विषय चलते टी डिस्कसन करवा सर्वप्रथम यहाँ आप देखते देखो तापर आप जेंडर कथा जब कह तो जानते बोथ मेल फीमेल पोस्ट में एप्लाई करेंगे पोस्ट नेम कथा जब कह आरपीएफ आप कॉन्स्टेबल आउ सब इन्स्पेक्टर पोस्ट में आपंकर रिक्वायरमेंट बाहर भल भाव शुणु कॉन्स्टेबल और सब इन्स्पेक्टर आपंकर रिक्वायरमेंट बाहर जोटा आपंकर 9000 प्लस वैकेंसी रही एप्लिकेशन आपन को ऑनलाइन माध्यम रे आपन पोस्ट को अप्लाई करि पारिबे एप्लिकेशन स्टार्ट डेट जेमती आपन कहले यार ऑफिशियल नोटिफिकेशन आसी नहीं कमिंग सून रे अछि तो खूब शीघ्र आपन को ऑफिशियल नोटिफिकेशन आसी गेले एप्लिकेशन स्टार्ट डेट आपन जानि पारिबे तापर आपन को जीवा एप्लिकेशन फी कथा देखंतु एप्लिकेशन फी रे आपन को ओबीसी कैंडिडेट पई आपन को 500 टंका एप्लिकेशन फी रहइबो एसटीएससी कैंडिडेट पई आपन को 200 टंका एप्लिकेशन 250 टंका सॉरी 250 टंका आपन एप्लिकेशन फी रहा पेमेंट मेथड ऑनलाइन माध्यम रे आपन पेमेंट करि पारबे क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड नेट बैंकिंग किंबा बैंक चालान सहायता रे आपन पेमेंट करि पारबे एज लिमिट कथा जदी कहबो 18 रु 25 वर्ष मध्य रहितले पोस्ट पई एलिजिबल होई पारबे ओबीसी कैंडिडेट पई आपन 18 रु 28 वर्ष होइतले पोस्ट पई एलिजिबल होई पारबे एसटीएससी कैंडिडेट पई आपनकर 18 रु 30 वर्ष होइतले पोस्ट पई एलिजिबल होई पारबे ठीक अछि एज रिलैक्सेशन आपन गवर्नमेंट रूल अनुसार एज रिलैक्सेशन आपन पाई जिवे क्वालिफिकेशन आड़ को जीवा देखो आप क्वालिफिकेशन रही है आपंकर 10th मिनिमम 10th पास करेंगे 10th रु आप बेसी भी क्वालिफिकेशन थिले आपन पोस्ट पाई एलिजिबल हो पारे तो मिनिमम आप 10th पास करदे पोस्ट पाई एलिजिबल हो पारे आपंकर जना पड़ू ठीक अच्छे तापर आपंकर जिते ऑफिशियल नोटिफिकेशन आसो से आपंकर कौन दे क्वालिफिकेशन से आपको आउ थे आपको डिटेल्स प्रोवाइड कर दिया तो प्रीवियस ईयर जमी आपंकर देखिए मुझे कहूँ मिनिमम 10th पास होते आप कॉन्स्टेबल सब इन्स्पेक्टर देखो आपंकर आउ थे ऑफिशियल नोटिफिकेशन बाहर से जना पड़ो तो मिनिमम आप 10th पास करते दुईटी कैटेगरी पोस्ट में आपंकर कॉन्स्टेबल पोस्ट में आप अप्लाई करी पारिबे ठीक अच्छे तापर जी सिलेक्शन प्रोसेस आड़ को सिलेक्शन प्रोसेस प्रथम आप कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हो ठीक अच्छे प्रथम कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हो सीबीटी टेस्ट हो सेकेंड आपंकर फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट हो थर्ड फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट हो फोर्थ आपंकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आउ थे सिलेक्शन प्रोसेस कथा कहीदे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हेले आपंकर एंड हो सिलेक्शन प्रोसेस तापर आपन सैलरी आड़ को जी 21700 रु 69100 टंका आपंकर पर मंथ सैलरी आपंकर रहिबो ठीक अच्छे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट रे देखो आपन जनरल अवेयरनेस 50 क्वेश्चन 50 मार्क ठीक अच्छे एरिथमेटिक्स आपन 35 क्वेश्चन 35 मार्क जनरल इंटेलिजेंट और रीजनिंग आपंकर 35 क्वेश्चन 35 मार्क टोटाल आपन 120 क्वेश्चन 120 मार्क 90 मिनिट समय आपंकर टाइम ड्यूरेशन आपंकर रही आउ थे कहीदे जनरल अवेयरनेस 50 एरिथमेटिक्स 35 जनरल इंटेलिजेंट और रीजनिंग आपंकर 35 टोटाल 120 क्वेश्चन 120 मार्क 90 मिनिट समय आपंकर टाइम ड्यूरेशन रही फिजिकल टेस्ट कथा जब कह हाइट आपंकर मेल कैंडिडेट 165 फीमेल 157 आपंकर हाइट रही तो ये थी आपंकर आरपीएफ कॉन्स्टेबल और सब इन्स्पेक्टर आपंकर अपकमिंग रिक्वायरमेंट बाहर तार किसी डिटेल्स ठीक अच्छे ये डिटेल्स गुड़िक आपको मुझे प्रोवाइड करदेली आशा करी आप जो जो डिटेल्स गुड़िक मुझे प्रोवाइड करदेली आप भल भाव बुझी थे ठीक अच्छे तो ह्यूज वैकेंसी आपंकर रेलवे तरफ बाहर अच्छी 9000 प्लस वैकेंसी आपंकर बाहर अच्छी देखो आपटा भाई बाहरी जाइए ठीक अच्छे बाहर अच्छी जोटा आपंकर खूब शीघ्र बाहरी जीव कारण इलेक्शन आपंकर पहुँची कर आसटा आप जानी ठीक अच्छे
तो देखो बाहरी नहीं बाहर आपको आउ थे अपडेट करदेवी। तो जो जो क्राइटेरिया का मुझे आपको कहली आपंकर सेम क्राइटेरिया आपंकर ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आपंकर आसीबो। ठीक अच्छे। तो जो मैंने भी से क्राइटेरिया रे आपन एलिजिबल होती काइंडली से माने प्रिपेरेसन लगी जातु कारण आपंकर प्रथम रिटन टेस्ट 120 मार्क आपंकर रिटन एग्जाम हम आपणकर कहीदेली कौन आप केते मार्क पड़ो तापर आपंकर फिजिकाल हम। ठीक अच्छे। तो रिटन पर आप प्रिपेरेसन जोरसोर कर दिंतु से भितर आप फिजिकाल भी चलातु। ठीक अच्छे। तो ये था आपंकर रिक्वायरमेंटर डिटेल्स जोटा आपंकर अपकमिंग रिक्वायरमेंट बाहर अच्छी 9000 प्लस समथिंग RPF तरफ मुझे आशा करी जो जो डिटेल्स गुड़िक मुझे प्रोवाइड करदेली आप बुझी थे। तो भिडियोटी शेष पर्यंत देखि आप समस्त को धन्यवाद। काइंडली आप चैनल टी सब्सक्राइब कर भिडियो टी लाइक कर गोटे कमेंट कर दिंतु जदि आप बुझीपारू ना कि अन्य कौ जॉब नोटिफिकेशन विषय में आप बुझा चाहूँगी। ठीक अच्छे। आ सब्सक्राइब निहाती करदे चैनल टी कारण आम यूट्यूब चैनल रे आप जेन्युइन नोटिफिकेशन अपडेट गुड़ाक पाइपर। धन्यवाद।